इधर कोरबा में झमाझम बारिश का सिलसिला लगातार जारी है और बारिश से पर्यटन केंद्रों की खूबसूरती में निखार आ गया है। लेमरू सतरंगा का विहंगम नजारा पर्यटकों को खूब लुभा रहा है, तो वहीं देव पहरी के करीब 90 फीट ऊंचे चट्टान से गिरते हुए झरने को देखने के लिए भी बड़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। कहने को तो देव पहरी का पिकनिक स्पॉट काफी पुराना है, लेकिन उस लिहाज से आज उसे विकसित नहीं किया गया। देखिए उस पर आज हमारी एक खास रिपोर्ट। औद्योगिक नगरी कोरबा की गिनती प्रदूषित शहरों में होती है, लेकिन जिले में खूबसूरत इलाके हैं जो पॉल्यूशन और शराबे से दूर मन को सुकून देते हैं। बालकों से होते हुए पहाड़ी के ऊपर कॉफी पॉइंट का इलाका किसी हिल स्टेशन से कम नहीं। बारिश के मौसम में दोपहर के समय पहाड़ और जंगलों में कोहरा और घाटियों का सफर बेहद रोमांचक होता है। इसके बाद आप देव पहरी पहुंचेंगे, जहां ऊंची चट्टानों से गिरता झरना देखकर मन खुश हो जाता है। हाँ, ये कोरबा का काफी फेमस जगह है। यहाँ पे तो ऑफिशियल टूर वगैरह, हॉलीडे टूर वगैरह भी करते हैं, स्कूल हो गया, ऑफिस वाले। तो हम भी इसको एक्सप्लोर करने आए हैं। ये जैसे देव पहरी है, वाटरफॉल के नाम से ज्यादा फेमस है, और आसपास का पहाड़ वगैरह अभी बारिश के टाइम में जैसे बादल वगैरह है, वो बहुत सुंदर नजारा देखने को मिलता है वो सब का। सरकारी विभाग का तो ऐसा कोई बताने वाला अभी प्रेजेंट रहे होंगे, बट हमें नहीं मिला। बट हम इंटरनली हम ये चीजें जो है ऑलरेडी प्लान करके ही आए हैं। जैसा कि हमारे कलीग ने बताया कि ये सब चीजें हमने टूल बॉक्स स्टॉक करके ही जो है यहाँ पे विजिट करें। हम लोग ऑब्वियसली नेचुरल नज़ारा देखने आए हैं। हमारा कोरबा बहुत ही प्राकृतिक नज़ारों से भरपूर है, इतनी अच्छी अच्छी जगह है यहाँ पे। तो हम आज इस बारिश के मौसम में इस जगह पे घूमने आए हुए हैं। क्या है यहाँ पर, क्यों मशहूर है, किस चीज के लिए? आप देख सकते हैं यहाँ पे वाटरफॉल है। इतने मतलब अगर यहाँ से गिनूं तो कम से कम 5 से 10 जगह ही मुझे इसी नज़ारे से दिख रहा है कि वाटरफॉल इतना सुंदर दृश्य है। तो ऑब्वियसली हम ये वाटरफॉल और जो प्राकृतिक सौंदर्य है, जंगल से बीच में ये जो नदी है उसको काटते हुए ले जा रही है, उसको हम लोग देखने आए हैं। यहाँ पर तो नहीं है, बट हम लोग जो रील्स पे देखते हैं, न्यूज़ेस वगैरह में देखते हैं, हम लोग ऑलरेडी पहले से ही एक टूल बॉक्स स्टॉक करके आए हुए हैं। इनफैक्ट हमने अपने दोस्तों को एक ब्रीफ किया हुआ है कि यहाँ पे आने से पहले हमको क्या क्या प्रिकॉशन लेनी है। कोई ऐसी जगह पे नहीं जानी है जहाँ पे वाटर का फ्लो ज़्यादा है, हमें कोई भी एक्स्ट्रा एक्टिविटी यहाँ पे नहीं करनी है। तो ये ऑलरेडी हम पहले से प्लान करके आए हुए हैं। लेमरू होते हुए जिले का सबसे पुराना पर्यटन केंद्र देव पहरी का गोविंद झुंझ वाटरफॉल अपने शबाब पर है। विशाल चोरनई से करीब 90 फीट नीचे गिरते झरने की आवाज 200 मीटर दूर तक सुनाई देती है। तीनों ओर से पहाड़ियों से घिरे इस वाटरफॉल की खूबसूरती बारिश के दिनों में और बढ़ जाती है। दूर दूर से लोग प्रकृति की वादियों में समय बिताने यहाँ आते हैं। ये वाटरफॉल जिले का सबसे पुराना है, मगर उस लिहाज से इसका विकास नहीं हुआ। जी हाँ, हम लोग यहाँ वन सुरक्षा समिति के माध्यम से सैकड़ों लोगों को बचाए हैं आज तक। रस्सी के माध्यम से जब अचानक से जल स्तर बढ़ जाता है, तो अचानक ऊपर से बारिश होने के कारण बाढ़ आ जाता है, तो हम लोग बचाए हैं। हम लोगों पूरे गांव वालों का एक ही कहना है और विचार था, अगर ऐसा हो जाता तो डीएमएफ फंड से अगर कुछ अंश यहाँ आ जाता तो यहाँ का विकास होता और गाँव वालों के लिए भी एक जीविका का साधन बनता। जैसे एक पर्यटन स्थल घोषित हो जाए और यहाँ पर जो भी सुविधाएं सतरंगा जैसे जगह पे या बुका जैसे जगह पे या और भी पर्यटन स्थल जहाँ है वहाँ पे दिया गया है, वो सुविधा अगर यहाँ मिल जाता तो यहाँ के लोगों के लिए जीविका का साधन बन सकता था, अच्छा केंद्र बन सकता था। देव पहरी पर्यटन केंद्र गांव से करीब 3 किलोमीटर दूर है। सालों बाद भी यहाँ सड़क नहीं बन सकी है। कीचड़ भरे रास्ते को पार कर पर्यटक यहाँ तक पहुँचते हैं। यहाँ ना तो पीने के पानी की व्यवस्था है और ना ही शौचालय की। इसके अलावा यहाँ सुरक्षा को लेकर भी कोई इंतजाम नहीं। अव्यवस्था से घिरे इस पर्यटन स्थल को संवारने की जरूरत है। कोरबा से अनादि टीवी के लिए चंद्र कुमार श्रीवास की रिपोर्ट।